वो तैरते तैरते भी डूब गए जिनको खुद पर गुमान था। वो तैरते तैरते भी डूब गए जिनको खुद पर गुमान था, और वो डूबते डूबते भी तैर गए जिन पर तू मेहरबान था। जिसको उबारने की ठाकुर जी ठान ले, उसको कोई आज तक डुबा ना पाया। भक्तों के लिए तिनके का सहारा नहीं है, भक्तों के लिए तो डूबते हुओं को गोविंद का सहारा, उनके नाम का सहारा।